हेलो स्टूडेंट्स, पहले हमने कंप्लीट कर लिया था द प्रॉब्लम्स दैट आर रिलेटेड टू एडोलेसेंस। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कंसिस्ट ऑफ द मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दैट इज द पेनिस। पेनिस इज आल्सो नोन एज द यूरेथ्रा। यूरेथ्रा जो पेनिस है बेसिकली दैट इज द ऑर्गन फॉर बोथ दैट इज हैविंग अ जेनिटल ओपनिंग एज वेल एज यूरिनरी ओपनिंग। Testes is the main sex organ of male reproductive system. There is a sperm duct जो testes से penis तक हमारे sperms को transfer करती है। This one is a urinary bladder. As you can see that urinary bladder से pass उसके ऊपर से pass होके circle out होके इस sperm duct जो है वो जा रही है। Then there are some glands that are helping in basically the process of fertilization. Sperms को कुछ मतलब energies चाहिए होती हैं, कुछ support चाहिए होता है। ये जो seminal vesicle, prostate and Cowper's glands हैं, ये तीन kinds of glands हैं, इनकी secretions मिलके semen बनाती हैं, and जो semen होता है basically वो semen क्या करता है, वो semen स्पर्म्स को नरिशमेंट देता है, एनर्जी देता है एंड प्रॉपर सपोर्ट देता है जो उसको चाहिए टू सर्वाइव इन द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट। नाउ लेट अस रीड अबाउट दीज ऑल ऑर्गन्स। आवर फर्स्ट ऑर्गन इज टेस्टिकल्स, टेस्टिकल्स और टेस्टिस। पेयर ऑफ testis is located below the abdomen in the scrotal sac or the scrotum. This is very important thing you need to remember about. ये क्या है? ये abdomen है। Abdomen के बाहर ये scrotal sac होता है and यहाँ पे testis located होते हैं। यहाँ पे जो organ होता है that is penis, है ना? ये वाला organ जो है ये penis है। और ये जो है दीज आर टेस्टिस। टेस्टिस कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? स्क्रॉटल सैक के अंदर। दिस इज द स्क्रॉटल सैक एंड इट इज लोकेटेड आउटसाइड द एब्डोमेन। ठीक है, ये टेस्टिस जो है बॉडी के बाहर एब्डोमेन के बाहर क्यों प्रेजेंट होते हैं? बेसिकली टू मेंटेन द टेम्परेचर दैट इज 2 डिग्री लो बिलो द बॉडी। बॉडी टेम्परेचर से 2 डिग्री लो टेम्परेचर प्रोवाइड करने के लिए ये जो टेस्टिस है वो स्क्रॉटल सैक में आउटसाइड द एब्डोमेन ऑफ द ह्यूमन बॉडी लोकेटेड होते हैं। ठीक है, तो ये आपको एक क्वेश्चन आ सकता है। व्हाट इज द क्वेश्चन? द क्वेश्चन इज व्हाई इज टेस्टिकल लोकेटेड outside in the body in the scrotal sac? The answer to this is to maintain the low body temperature. Okay, now epididymis. Epididymis are the tubes that are present in the testis, and testis के अंदर जो tubes हैं वो join करने के बाद epididymis को बनाती हैं। Epididymis क्या करता है? It stores the sperms temporarily, and जो sperms हैं वो यहाँ पे रहके mature, sperms यहाँ पे रहके mature होते हैं, they take rest, they grow up in size and they obtain nutrition and for about 20 to 25 hours हैं, जो sperms होते हैं वो epididymis में रहते हैं। Now the next thing is vas deferens.
Each epididymis continues further as sperm duct or vas deferens. Vasa deferentia or vas deferens is the sperm duct that carries the sperm from the testicle to the epididymis join होने के बाद sperm duct form करता है, sperm duct carry करती है sperms को to the urinary bladder and finally the urethra जो है हमारा main copulatory organ that is the penis. हमने यहाँ पे देखा था, आप देख सकते हो दोबारा. You can see here, this is the sperm duct. ये sperm duct पूरा यहाँ पे घूमने के बाद यहाँ पेनिस में पहुंच रही है. ठीक है, टेस्टिकल से यूरिनरी ब्लैडर को ऐसे घूमने के बाद अल्टीमेटली पेनिस तक. दिस इज द स्पर्म डक्ट दैट इज कैरिंग द स्पर्म्स टू द मेन कॉपुलेटरी ऑर्गन जहां पे उसको जाने की जरूरत है. Each epididymis continues further as sperm duct or vas deferens. Each vas deferens unites with a tube coming from the urinary bladder on the either side. Vasa deferentia जो है वो urinary bladder की के पास कहाँ पे जाके merge कर जाती है. Thus urethra. Now urethra means males में जो urethra होता है that is the penis. That is a common duct for passage of sperms and passage of urine. Okay, seminal vesicle. The seminal vesicles produce a secretion which is responsible for the transport of sperms. Seminal vesicle एक ऐसा gland है वो क्या secrete करता है, वो secrete करता है जिसकी help से sperms को थोड़ा support मिलता है, थोड़ी ताकत मिलती है. Prostate gland. Prostate gland is a bilobed structure which surrounds the urethra. Prostate gland क्या होता है? एक bilobed structure है that surrounds the urethra. और इसकी भी जो secretions है वो alkaline कर देती है semen को. Further semen क्या होता है? Sperms plus the gland, glandular secretions जो कि sperms को survive करने के लिए जरूरी होती है. सेमिनल वेसिकल्स क्या करती है? ट्रांसपोर्ट ऑफ स्पर्म के लिए कुछ सेक्रेट करती है जो इंपॉर्टेंट होता है. प्रोस्टेट ग्लैंड की सेक्रेशन उसको एल्कलाइन बना देती है. देन काउपर्स ग्लैंड की सेक्रेशन ल्यूब्रिकेंट की तरह काम करती है सो दैट जो पैसेज ऑफ स्पर्म है वो इजी हो सके. फर्दर ये हमें पता चल गया, ये तीनों जो होते हैं, ये तीनों ग्लैंड होते हैं, ये तीनों अपनी सेक्रेशन किसी ना किसी तरीके से सीमेन में डाल रहे हैं जिसकी वजह से जो स्पर्म्स है वो पावरफुल बन पा रहे हैं. एट लास्ट इज अवर मेन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, मेन कॉपुलेटरी ऑर्गन जिसको हम बोलते हैं पेनिस. द यूरेथ्रा पासेस थ्रू द पेनिस. यूरेथ्रा जो है वो पेनिस की ट्यूब से पास होके निकलता है. पेनिस में एक बार में या तो यूरिन हो सकता है या सीमेन हो सकता है. नाउ लेट अस कम टू द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम करने से पहले हमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के डायग्राम को भी पढ़ना होगा जैसे हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के डायग्राम को पढ़ा. फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के डायग्राम में हमने पढ़ा देयर इज अ यूटेरस. यूटेरस क्या होती है? इसको वॉम्ब भी बोलते हैं. ये वही प्लेस है जहां पे एक बच्चा प्रेगनेंसी के टाइम पे रहता है. देन यूटेरस से जुड़ती है फेलोपियन ट्यूब्स. ये फेलोपियन ट्यूब्स ओवरीज से ओवा को लेके आती हैं. ये ओवरीज से ओवा को लेके आती है यहाँ पे एंड जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो यहाँ पे ले आती है. This part is known as cervix and vagina के ऊपर वाला जो part होता है उसको cervix बोलते हैं. And this one is the uterus lining. Uterus के बाहर जो uterus के अंदर जो skin की layer होती है उसको क्या बोलते हैं?
uterus lining. Now let us read about the reproductive parts of the female reproductive system. First of all, there are ovaries. जैसे testicle थे, दो testicle, pair of testes, वैसे ही pair of ovaries. Two ovaries are present in the pelvic cavity, one on each side of the uterus. Uterus की एक side पे पहली ovary है, दूसरी side पे दूसरी ovary है. Ovaries produce ova, which are female gametes. ओवरी क्या प्रोड्यूस करती है? एग प्रोड्यूस करती है या ओवा प्रोड्यूस करती है, जो क्या है, जो हमारे लिए फीमेल गैमेट्स है, जिसमें स्पर्म आके फर्टिलाइज कर जाता है, अल्टीमेटली जायगोट फॉर्म होता है. जायगोट फॉर्म होने के बाद ह्यूमन बीइंग प्रोड्यूस होता है. वन ओवम इज रिलीज बाय वन ओवरी एवरी मंथ. हर मंथ एक ओवरी ही काम करती है. एक मंथ एक ओवरी रिलीज करती है, दूसरे मंथ दूसरी ओवरी रिलीज करती है, देन थर्ड मंथ फिर से पहली ओवरी रिलीज करती है, फोर्थ मंथ दूसरी ओवरी रिलीज करती है. ऐसे करके हमारा ओवेरियन साइकिल चलता है. ओविडक्ट्स. ओविडक्ट्स आर द फेलोपियन ट्यूब्स. टू ओविडक्ट्स और फेलोपियन ट्यूब्स आर प्रेजेंट, ईच क्लोज टू वन ओवरी ऑफ इट्स साइड. ओविडक्ट क्या होती है? ओविडक्ट होती है जो ओवरी की साइड पे डक्ट्स होती है, जो क्या करती हैं, ओवा को कैरी करने का काम करती हैं. व्हेन द एग इज रिलीज्ड बाय द ओवरी, इट पासेस डाउन टू द यूटरस थ्रू द ओविडक्ट. जब ओवरी में से एग रिलीज होती है, इट पासेस डाउन द यूटरस थ्रू द ओविडक्ट. तो एग यूटरस में कैसे पहुंचती है? फेलोपियन ट्यूब की हेल्प से ही पहुंचती है. सी, दिस वन इज द फेलोपियन ट्यूब. ये फेलोपियन ट्यूब आपको दिख रही है, ओवरी में से ओवा निकली और यूटेरस में पहुंच गई. ओवरी और यूटेरस को हर साइड से कौन जोड़े रखता है? फेलोपियन ट्यूब ही जोड़े रखती है. तो ये दो पार्ट्स आपको समझ आ गए. फर्स्ट वन इज द ओवरीज एंड नेक्स्ट इज द ओविडक्ट्स. थर्ड ऑर्गन ऑफ द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम इज द यूटेरस. यूटेरस इज ऑल्सो नोन एज द वूम्ब. यूटेरस इज अ हॉलो हॉलो ऑर्गन, पियर शेप्ड होता है एंड इसमें मसल्स होती हैं बहुत सारी, जो इनवॉलेंटरली स्वेल करती रहती है, बेसिकली रिलैक्स होती रहती है अकॉर्डिंग टू प्रोवाइड द स्पेस टू द चिल्ड्रन. द इनर लाइनिंग ऑफ द यूटेरस इज कॉल्ड एंडोथीलियम एंड प्रोटेक्ट्स एंड नरिशेस द डिवेलपिंग एम्ब्रियो. बिल्कुल अंदर वाली लेयर जो होती है उसको एंडोमेट्रियम बोलते हैं, मिडल मोस्ट लेयर को मायोमेट्रियम एंड आउटर मोस्ट लेयर को एक्टोमेट्रियम बोलते हैं. दिस इज अबाउट यूटेरस. यूटेरस क्या करता है? यूटेरस प्रेगनेंसी होने के बाद डिवेलपिंग एम्ब्रियो को सपोर्ट प्रोवाइड करता है. नेक्स्ट इज द बर्थ कैनाल वजाइना. जहां से बर्थ होता है उसको क्या बोलते हैं? बर्थ कैनाल और वजाइना. द यूटेरस ओपन्स अप इनटू द वजाइना. यूटेरस की ओपनिंग कहाँ से होती है? वजाइना में होती है. वजाइना इज अ मस्कुलर नैरो ट्यूब, दैट इज बेसिकली एक ट्यूब लाइक ऑर्गन होता है, आपको दिख रहा होगा. यूटेरस के बाद सर्विक्स आ जाता है, सर्विक्स के बाद जो है कैनाल लाइक ये हमारा वजाइना है. ये क्या करता है? ट्यूब की तरह सर्व करता है, जहां से बेबी का बर्थ हो जाता है. जब वो पैदा हो जाता है तो बेबी जन्म लेता है. वल्वा. द वजाइना एंड द यूरेथ्रा बोथ ओपन इनटू द वल्वा. जो भी हमारे एक्सटर्नली विजिबल ऑर्गन्स, एक्सटर्नली विजिबल ऑर्गन्स ऑफ द रिप्रोडक्टिव सिस्टम आर नोन एज वल्वा. ये सारे क्या होते हैं? ये वल्वा होते हैं. ओके, now what is meant by fertilization? The process of fusion of male and female gamete is called fertilization. Fertilization occurs in the oviduct. Fertilization kahan hoti hai? It is very important. Ovary mein bhi nahi hoti hai, uterus mein bhi nahi hoti hai, ye hoti hai oviduct ke andar. Ab fertilization hone ka process kya hai, kya procedure hai fertilization hone ka? Let us see.
The process of fusion of female and male gamete is known as fertilization. मतलब कि स्पर्म और एग जब बेसिकली स्पर्म और ओवा जब मीट कर जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं फर्टिलाइजेशन. At the time of intercourse, semen is deposited into the female's vagina. Sperms swim through the uterus and reach the oviduct. Sperms vagina से swim करके oviduct को पहुंचते हैं and एक single sperm है जो वो एक single ovum के साथ fuse करके zygote बनाता है and इस process को क्या बोलते हैं fertilization. Fertilization is the process of fusion of the male and the female gamete, that is the sperm and the egg. Sperm क्या करता है? First of all, वो vaginal canal को cross करके पहुंचता है up to the oviduct. Oviduct में site of fertilization ova पड़ी है हमारी ova. फिर जब sperm के contact में आती है तो fertilization हो जाती है and fertilization के बाद क्या हो जाता है? Zygote formation हो जाता है. Now implantation, जो zygote formation हुई है, basically fertilization होने के बाद implantation, उस embryo को wall के अंदर implant होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो growing embryo क्या है, nourishment ले सके. तो zygote formation के होने के बाद वो थोड़ी सी division करता है, division होने के बाद वो क्या करता है? Implant हो जाता है into the uterus wall. Let us read about this. Implantation. As soon as the zygote is formed, it starts developing. जैसे ही zygote, जैसे ही fertilization हुई, zygote form हो गया and zygote के form होने के बाद वो division करता रहेगा and directly develop होता रहेगा. By the time it reaches the uterus, it is a mass of cell known as embryo. जैसे ही वो यूटरस तक पहुंचता है तो उसकी वो एक मास ऑफ सेल बना लेता है जिसको हम क्या बोलते हैं एम्ब्रियो. इट रिमेन्स अटैच्ड टू द वॉल ऑफ द यूटरस थ्रू आउट इट्स डेवलपमेंट. अपनी डेवलपमेंट के सारे कोर्स में वो जो एम्ब्रियो होता है दैट इज अटैच्ड टू द वॉल ऑफ द यूटरस. एंड इस मतलब कि जायगोट फॉर्मेशन होने के बाद इम्प्लांटेशन होने तक और उसकी बेबी की डिलीवरी होने तक जो टाइम है उस टाइम सारा टाइम जो डेवलपिंग बेबी है बेसिकली वो इम्प्लांटेड ही रहता है यूटरस वॉल के साथ. एंड इस चीज को हम क्या बोलते हैं जेस्टेशन पीरियड. जितने हमारे 9 मंथ्स का प्रेगनेंसी पीरियड होता है 9 मंथ्स इज द टाइम बेसिकली जो एक बेबी को प्रॉपरली डिवेल्प होने में लगता है या we can say approximately it is 280 days. ठीक है zygote formation होने के बाद up till the formation of a purely mature baby इस time duration को हम क्या बोल सकते हैं gestation period. gestation period हर animal में different होता है and gestation period के through जो हमारा embryo होता है developing embryo it is implanted in the uterine wall. जो भी nutrition mother खा रही है वही nutrition क्या है उसके baby को मिल रहा है through the wall of the uterus. And इसी वजह से जो embryo है वो properly develop हो पाता है mentally as well as physically as well as cell division कर पाता है उसके proper organogenesis हो पाती है. The embryo after completing 3 months of development is called the fetus. 3 months से पहले human being के केस में embryo को क्या बोलते हैं fetus बोलते हैं because it is partially developed human being. The placenta is a special tissue which provides food and oxygen to the fetus. Placenta वैसा tissue है. Placenta is a tissue basically uterine. देखो. You can see this. This is the uterine wall. This is the developing embryo. And this is the placenta. ये जो yellow color का मैं draw करने वाली हूँ, this is basically the placenta. अब आप देख सकते हो कि जो mother की wall है और जो baby की wall है,
दैट इज बेसिकली अटैच्ड विद द हेल्प ऑफ प्लेसेंटा. ये प्लेसेंटा ही है जो यूटेरस एंड एम्ब्रियो के बीच में फूड फूड एज वेल एज ऑक्सीजन की क्या करती है, डिलीवरी करती है. क्योंकि हमें पता है कि फूड भी है और ऑक्सीजन भी है, दोनों चीजें हैं. क्योंकि जो जो फीटस होता है, बेसिकली फीटस इज हैविंग नो रेस्पिरेटरी ओपनिंग्स जिसकी वजह से वो डायरेक्टली ब्रीद इन कर सके. सो जितनी भी ऑक्सीजन उसकी मदर के पास है, वो ऑक्सीजन में से थोड़ा सा पार्ट है जो उसके बेबी के पास भी जा रहा है. अब देखो, हम ये चीज देखते हैं कि अब तो हमने देख लिया कि अगर फर्टिलाइजेशन हो गई तो क्या हो, फर्टिलाइजेशन हो गई तो प्रेगनेंसी हो जाएगी, जायगॉट फॉर्मेशन हो जाएगी, जायगॉट फॉर्मेशन के बाद इम्प्लांटेशन हो जाएगी, इम्प्लांटेशन को प्रेगनेंसी बोलते हैं. देयर इज अ जेस्टेशन पीरियड, जिस टाइम में जो एम्ब्रियो है, डेवलपिंग एम्ब्रियो, दैट इज रिमेन्ड अटैच्ड टू द यूटेराइन वॉल. बट वॉट इफ देयर इज नो फर्टिलाइजेशन, इफ देयर इज नो फर्टिलाइजेशन, इन दैट केस द साइकिल इज वेरी डिफरेंट. ओवम कहाँ पे वेट कर रही है? ओवम वेट कर रही है इनसाइड द ओविडा. If it is fertilized, pregnancy takes place. But if it is not fertilized, then no pregnancy takes place. अगर वो fertilized नहीं हुई, then it lives for one day. और एक दिन के बाद uterus की lining breakdown होनी शुरू हो जाती है and disintegrate शुरू हो जाती है. देखो, अगर फर्टिलाइजेशन हुई है या नहीं हुई, उससे पहले हर मंथ जो है यूटेरस अपने आप को क्या करती है, स्ट्रॉन्ग बनाती है. यूटेरस मेक्स इटसेल्फ स्ट्रॉन्ग इनफ टू कैरी अ बेबी. अगर फर्टिलाइजेशन हो गई तो उसको प्रेगनेंसी करनी पड़ेगी, प्रेगनेंसी करनी पड़ गई तो उसको बेबी को कैरी करना पड़ेगा 9 months के लिए. इसलिए यूटेरस वॉल को स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा. बट अगर यूटेरस वॉल नहीं स्ट्रॉन्ग, मतलब कि अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुई, तो जो भी यूटेरस की वॉल लाइनिंग है जो वो स्ट्रॉन्ग हुई थी, वो क्या हो जाएगी, टूटनी शुरू कर जाएगी, ब्रेक डाउन एंड डिसइंटीग्रेट्स. द ओवम लाइनिंग ऑफ द यूटेरस एंड सम ब्लड आर डिस्चार्ज आउट ऑफ द बॉडी एंड दिस इज नोन एज मेंस्ट्रुएशन. मेंस्ट्रुएशन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. मेंस्ट्रुएशन होता क्या है? मेंस्ट्रुएशन की डेफिनेशन देख लो. The cyclic phenomena in which the ovum along with the uterine lining with some blood is coming out of the body. This is known as menstruation. The cyclic phenomena in which the ovum along with the uterine lining with some blood is coming out of the body, us period ko kya bolte hain? Menstruation, menstrual period bolte hain. Menstrual period. Theek hai? Ye likh lo, ye aapke liye important hai. Now there are two terms related to menstruation. These are menarche and menopause. The first menstruation occurs in puberty. It is known as menarche.
मेनार्क क्या होता है, जब एक लड़की मेंस्ट्रुएट करना शुरू कर देती है उसको बोलते हैं मेनार्क. मेनोपॉज व्हेन एट द एज ऑफ 50 years अ वुमेन स्टॉप्स मेंस्ट्रुएटिंग. उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं मेनोपॉज. सो देर आर बेसिकली टू टर्म्स दैट आर रिलेटेड विद मेंस्ट्रुएशन, दैट इज मेनार्क एंड मेनोपॉज. मेनार्क इज द फर्स्ट टाइम जब भी किसी लड़की को पीरियड्स आने शुरू होते हैं, मेंस्ट्रुएशन होनी शुरू होती है, तो उसको बोलते हैं मेनार्क. एंड जब किसी लड़की के लास्ट पीरियड्स खत्म हो जाते हैं, लास्ट पीरियड ओवर होने के बाद जो उसका टाइम ड्यूरेशन होता है उसको बोलते हैं मेनोपॉज. मेंस्ट्रुएशन होती क्यों है, अगर इफ देयर इज नो फर्टिलाइजेशन, तो हमारा जो ओवम है जो ओविडक्ट के अंदर खड़ा था वो बाहर निकल जाता है अलोंग विद द यूटेरल लाइनिंग. ठीक है, अब ये चीज है कि अगर फर्टिलाइजेशन होगी, प्रेगनेंसी होगी, अगर ओवम है हमारा, ओवम अगर हमारा वो फर्टिलाइज हो गया, उसने जायगॉट बना दिया एंड फाइनली वो एम्ब्रियो बनाने वाला है, तो तब कोई भी मेंस्ट्रुएशन नहीं होगी उस पीरियड ऑफ साइकिल में, कोई भी किसी भी टाइप की मेंस्ट्रुएशन नहीं होने वाली. पूरे 9 months के लिए कोई भी ओवरी में से ओवम नहीं निकलता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम वो बंद रहता है. प्रेगनेंसी के टाइम देयर इज नो ओवम एंड देयर इज नो मेंस्ट्रुएशन. दोबारा से पढ़ते हैं. If the ovum is not fertilized, it lives for one day. The lining of the uterus breakdowns and disintegrates. जब uterus lining breakdown होनी शुरू हो जाती है तो उसके कुछ दिनों बाद ही जो ovum है हमारा along with the uterine lining and some blood बॉडी से बाहर निकल जाता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन. जो मेंस्ट्रुअल डिस्चार्ज है, बेसिकली जो मेंस्ट्रुएशन का पीरियड है, जो ओवम बाहर निकलने का यूटेराइन लेयर बाहर निकलने का प्रोसेस है अलोंग विद द हेल्प ऑफ ब्लड, ये 3 से 4 दिन तक लास्ट करता है. 4 days इज एवरेज नंबर, 4 से ज्यादा भी हो सकता है, 4 से कम भी हो सकता है. So 4 is an average number. After menstruation, the ovum is released and the uterus again prepares itself for the receiver of the fertilized egg. जब menstruation बंद हो गई, खत्म हो गई 4 दिनों के बाद, uterine lining टूट गई एक बार पूरी अच्छे से टूट गई, तो वो दोबारा से repair होना शुरू हो जाती है और दोबारा से फिर थोड़े दिनों के बाद ovary जो है वो ovum release करेगी. And अगर दोबारा से fertilization नहीं हुई तो वो फिर से बाहर आ जाएगी. एंड दिस थिंग इज नोन एज मेंस्ट्रुएशन साइकिल. ये तब तक, ये मेनार्क से लेके मेनोपॉज तक के टाइम तक ये साइकिल चलता ही रहता है. क्यों चलता रहता है, ताकि एक लड़की जो है वो एबल हो सके टू प्रोड्यूस, टू गिव बर्थ टू अ बेबी. आफ्टर मेंस्ट्रुएशन द ओवम is released and the uterus again prepares itself for the receival of the fertilized egg cell. अब देखो, हमें तो कोई नहीं पता ना कि कब fertilization हो जाए. हमारी body ने तो हर month वही cycle को repeat करना है और करना ही करना है, ताकि वो prepare रह सके for the female to be menstrual ready, कि वो menstruation के लिए ready रह सके. Because we don't know, we never know that when the menstruation occur. But वही thing कि if there is no fertilization again, then the menstruation is repeated. Menstruation दोबारा से होगी, menstrual cycle repeat होगा, फिर से ovum है, uterine layer है, वो दोबारा से बाहर निकलेगी. जब तक फर्टिलाइजेशन नहीं होगी, जब तक प्रेगनेंसी नहीं होगी, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल चलता रहेगा. जब प्रेगनेंसी हो जाएगी तो 9 months के लिए वो वाला साइकिल बंद हो जाएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल.
बेबी के बर्थ के बाद आफ्टर द बेबी डिलीवरी ये मेंस्ट्रुअल साइकिल दोबारा से फिर से शुरू हो जाएगा. दिस वॉज ऑल अबाउट द मेल एंड द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. कल हम करने वाले हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में थोड़े से पॉइंट्स दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.